हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं कीपैड की E9 मल्टीप्लर कीबोर्ड की, और इसमें 12 मंथ्स की वारंटी भी आती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी इसे खोलते हैं। कैसे खुलने भाई? आप देख सकते हैं ये इसकी वारंटी कार्ड। देख सकते हैं इसके बटन। तो हमने एक माउस भी ऑर्डर करवाया था, वो उसे भी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। तो ये माउस है, अभी इसे खोलते हैं। मैं अभी इसे आपको लैपटॉप में कनेक्ट करके दिखाऊंगा कैसे वर्क करता है दोनों। ये देख सकते हैं ये माउस क्वांटम कंपनी का है। तो चलिए अभी इसे लैपटॉप में कनेक्ट करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने जैसे इसे कनेक्ट कर लिया। करना कुछ नहीं, बस आपको इसको लैपटॉप के अंदर प्लग इन करना है और कुछ भी सर्च करना है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा वर्क करता है। तो आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं। देख सकते हैं कैसा वर्क कर रहा है, कुछ भी सर्च कर सकते हैं आप। देखिए, और मार्क्स को दिखा देता हूँ मैं कैसा वर्क कर रहा है। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। कुछ भी टाइप कर सकते हैं आप। देख सकते हैं आप, कुछ भी स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छा वर्क कर रहा है। और इसके आप देख सकते हैं साउंड कैसी आ रही है। खाली सिंपल है, खाली जैसा आप सोच सकते हैं। देख सकते हैं आप, ज़्यादा हाई क्वालिटी के इसमें वो भी नहीं है। क्या मिलेगा आपको, बस 500 रुपये में इतना ही मिल सकेगा। और ये भी माउस भी और ये सब 500 के अंडर में आता है। तो आप देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो मैं इसमें एक गेम प्ले करके देखता हूँ कैसे चलता है। वैसे मैंने स्पेशली एक गेम के लिए मंगवाया था। अभी ये ले। चाचा चाचा चाचा